ज़हूर। अच्छा। सर आजकल मैं कफ पर कर रही हूँ। कफ टॉपिक है कि कफ होती क्या है। जी एक्चुअली जी। कफ हम कहते तो हैं, लेकिन हम ज़्यादातर हमारे पास तकरीबन 30 रेस्पिरेटरी डिजीज़ है। उसमें सबसे ज़्यादा कॉमन है कफ, लेकिन हमें यही नहीं पता किस किस वजह से हमें कफ हो सकती है या किस किस वजह से हमें कफ है। तो कफ क्या है? कफ एक नॉइसी एक्सप्लोजन ऑफ द एयर फ्रॉम लंग्स है एट वंस। इसको हम कफ कहते हैं। क्या है ये कॉमन रिफ्लेक्स एक्शन है जो कि हमारे म्यूकस को क्लियर करती है। अब इसकी कॉजेस क्या हैं और किस किस तरह हमें कफ हो सकती है। इसकी सबसे पहले कॉज विद इन 3 वीक्स में ये हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में बैक्टीरियल या इन्फेक्शन कॉज करवाती है, उस वजह से कफ होती है। या हमें अस्थमा या नमोनिया इस वजह से कफ होती है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता 3 वीक से ज़्यादा अगर होने लग जाए तो इसमें इसकी कॉजेज़ चेंज हो जाती हैं। लाइक पोस्ट इन्फेक्शन कफ हो जाती है, बैक्टीरियल साइनोसाइट्स हो सकती हैं या अस्थमा इसकी रीज़न बन सकती है। और इसी तरह अगर ये मोर देन 3 to 8 वीक्स से भी ज़्यादा होने लग जाए तो फिर ये अलार्मिंग फेज़ में चले जाता है। अलार्मिंग फेज़ में इसकी क्या वजह हो सकती है? लाइक क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो सकती है। जो स्मोकर्स हैं ना, उन वो स्मोकिंग की वजह से उनको जो कफ हो जाती है, ये हो सकता है। या पोस्ट नेसल ड्रिप्स की वजह से या क्रोनिक ब्रोंकियल अस्थमा की वजह से हो सकता है। या ट्यूबरकुलोसिस की वजह से हो सकता है। इंटेस्टाइनल लंग्स डिजीजेस की वजह से हो सकता है। या एसीई इनहिबिटर्स की वजह से भी हमें ये कफ हो सकती है। अब कफ की 2 टाइप्स हैं, एक ड्राई कफ है और एक प्रोडक्टिव कफ है। ड्राई कफ में क्या है? सिंपलेस्ट कफ है, यह है ड्राई कफ। ठीक है, इसमें कोई भी स्प्यूटम, कोई भी हमारे पास फ्लेजम कुछ भी प्रोड्यूस नहीं होता। लेकिन प्रोडक्टिव कफ में हमारे पास म्यूकस प्रोड्यूस होता है और इस वजह से ही हम इसको प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। अब इसकी ट्रीटमेंट्स में क्या है? ट्रीटमेंट में सारा हम एलोपैथिक में ही अगर मैं बताऊं तो एस्टिफाइड सिरप है, प्रोलोडीन सिरप है, एक डेविनॉल है, हाइड्रोलिन सबसे बेस्ट जो सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है, और सेनकोस सिरप है। और प्रोडक्टिव कफ में ये कलरलेस होती है, थिक येलो, ग्रीन या सॉलिड वाइट भी हो सकती है। और इसकी ट्रीटमेंट में पेरिटोन एक्सपेक्टोरेंट है, इसमें एक्सपेक्टोरेंट यूज़ करवाया जाता है। डेक्सोमेथासोन जो है हेल्प करती है कफ रिलैक्स में। और ग्यूटोफेनिस ग्यूटोफेनिस जो हेल्प करती है हमारे पास म्यूकस को और लूजन प्रोडक्टिव का एक्सेप्टेंट काम करती है। इस वजह से इसमें जो है एक्सपेक्टोरेंट हम देते हैं। इसमें भी हाइड्रोलिना सेगमेंट के लिए दे सकते हैं या सीरप बेंदा वो दे सकते हैं इसमें। जी आप बात सर करें। ये कुछ ट्रीटमेंट्स जो एलोपैथिक भी निकाली हुई हैं ये वो हैं। और ये ट्रीटमेंट और कफ के हवाले से स्टडी कर रही थी। आपने इंट्रोडक्शन नहीं करवाया। हो रहा है, मैं 5th सेमेस्टर इवनिंग से हूँ। ओके, थैंक यू वेरी मच। हेलो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम।